हेलो दोस्तों, मेरा नाम है राहुल और आप सभी का स्वागत है मास्टर मीडिया के चैनल पे। और जितने भी मेरे सब्सक्राइबर्स हैं उन सभी को पता है कि मैं कई टाइम से वीडियो अपलोड नहीं कर पा रहा था। उसका एक रीजन ये था कि मेरा जो कंप्यूटर था वो खराब हो चुका था। ठीक है, अब गाइस मुझे ना एक कंप्यूटर चाहिए था। तो देखो यहाँ पर आप देख सकते हो मेरे पीछे ये पैकेज है, बहुत बड़ा सा और काफी ज्यादा बड़ा है। ठीक है, ये जो है ये बिटकार्ट की तरफ से एक असेंबल्ड कंप्यूटर है। तो अभी आप में से कई सारे लोग बोलेंगे अबे तूने बिटकार्ट से क्यों खरीद लिया, तू तो खुद से असेंबल कर सकता जब तुझे असेंबल ही करना था। तो देखो सबसे पहले मैं बता दूं गाइस, कसम से बता रहा हूँ ये कोई पेड प्रमोशन या कोई भी पेड वीडियो नहीं है। बिटकार्ट वाले ने मुझे ₹1 नहीं दिया है, लेकिन जो प्राइसिंग मुझे बिटकार्ट पे दिखी ना वो बहुत ज्यादा अमेज था। मतलब मुझे लगभग मैं एवरी पार्ट पे, फॉर एग्जांपल मैं इसमें जो मैं जीपीयू की बात करूँ तो इसमें लगा हुआ है 2060। ठीक है, RTX बोल रहा हूँ, RTX 2060 का ग्राफिक कार्ड लगा हुआ है। और गाइस उसका ना प्राइसिंग जो है ना अमेजोन की कंपेयर में 4000 के लगभग 4000 के आसपास मुझे डिस्काउंट मिल रहा था। ठीक है, इसीलिए मैंने बिटकार्ट को चूज किया। दूसरा रीजन था बिटकार्ट को चूज करने का, वो ये था कि देखो मैं कंप्यूटर मुझे असेंबल करने आता है, लेकिन एक दिक्कत ये है कि ना ये जो कैबिनेट मैंने सिलेक्ट किया ना इसमें ना थोड़ा सा वायर को हाइड करना है और मैं उस चीज में काफी एक्सपर्ट नहीं हूँ। इसलिए मैंने सोचा कि चलो कोई इसे मतलब ऐसा बिटकार्ट से अगर मैं ऑर्डर कर दूं तो उन लोग कंप्यूटर असेंबल करके देंगे। जहां पर जो बंदे लोग हैं वो बहुत प्रोफेशनल है, उन लोगों को पता है कि किस तरह से प्रोफेशनली जो वायर्स को हाइड कर सकते हैं। राइट, एक दूसरा रीजन था, मतलब जस्ट खरीदो एंड रेडी टू प्लग, मतलब समझ रहे हो, डालो और सीधा कंप्यूटर को ऑपरेट करो। इसीलिए मैंने बिटकार्ट से ऑर्डर किया। लगभग 69,990 के आसपास ये मुझे पड़ा है। और एक बात बताऊं, लिटरली जब मैंने कैलकुलेशन किया था ना तो ये चीज मुझे ऑलमोस्ट 74,000 से भी ऊपर जा रहा था। दूसरी चीज, बिटकार्ट वाले ने ₹1 भी मेरे से एक्स्ट्रा नहीं लिया फॉर असेंबलिंग, साथ ही साथ इंश्योरेंस दिया इसको डिलीवरी करने का। सो आई एम रियली हैप्पी विद द बिटकार्ट। अगेन दिस इज नॉट अ पेड प्रमोशन वीडियो। सो ठीक है, तो चलो इसे अनबॉक्सिंग करते हैं। लेट्स सी इसके अंदर जो मैंने कंप्यूटर मंगाया उसकी हालत क्या है। ये तो मैंने तो खोला भी नहीं है, जैसा देख सकते पूरी तरह से पैक है। ठीक है, सो लेट्स सी। भाई एक चीज बता दूं, इस पैकेट को खोलने में ना तकलीफ तो हुई हल्की सी, लेकिन भाई इसमें जो इन लोगों ने पैकिंग दी है ना, कसम से बोल रहा हूं अगर कोई एक माले से भी फेंकेगा ना इस मेरे कंप्यूटर के मतलब इस डब्बे को तो भी ये टूटने नहीं वाला है। ठीक है, तो चलो कंटिन्यू करते हैं। भाई इतनी मेहनत के बाद इसको मैं फाइनली खोल पाया हूँ। तो देखो यहाँ पर सबसे पहले इधर आ जाओ। तो देखो ये सारी जो चीज़ें जो मैंने मंगाई थी, तो यहाँ पर जैसे आप देख सकते हो कि पास ठीक है, माउस एंड कीबोर्ड NA लिखा है, मतलब मैंने तो ये मंगाया नहीं माउस एंड कीबोर्ड, इसलिए वहाँ पर NA लिखा हुआ है। तो जितने भी मैंने चीज़ें मंगाई वहाँ पर देखो जहाँ पर सबसे पास लिखा है, मतलब ये सारी चीज़ें वर्किंग है और ये सभी का हमें वारंटी भी मिल जाता है डायरेक्टली बिटकार्ट की तरफ से, जो यहाँ पर देख सकते हो आप। और यहाँ पर मैं आपको अगर प्राइसिंग भी दिखाऊँ, जैसे आपने से पूछा था कि मैं बता रहा था ना प्राइसिंग, तो ये लगभग यहाँ पर टोटल प्राइसिंग लिखा हुआ है। सो या देख सकते हैं यहाँ पर देखो टोटल प्राइसिंग यहाँ पर लिखा हुआ है समथिंग जैसे 69,990। ठीक है, और यहाँ पर इधर दिखा एक बार, ये आप पैकिंग को देख सकते हो गाइस किस तरह से इन लोगों ने पैकिंग किया है। ये बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग है मेरे हिसाब से। और सबसे पहले तो ये शायद मोस्ट प्रॉब्ली ज़रा हम भी देख ले क्या है, तो खोल के ज़रा देख ली चीज़ है। ये है एक्चुअली हमारा जो CPU में जो ये लगेगा ये वो वायर है। ठीक है, तो इसको हम साइड में कर देते हैं एंड ठीक है, अभी यहाँ पर इसको ये क्या है भाई साहब, अच्छा ये जो है ये मदरबोर्ड जो मैंने मंगाया था, मतलब जो मदरबोर्ड हमने इसमें इंस्टॉल किया है ये उसका उन्होंने रैपर दिया है। सो या यहाँ पर इन लोग सारी चीज़ आपको देंगे, ऐसा ज़रूरी नहीं है, ताकि आप लोग उसको संभाल के रख पाओ, बिकॉज इससे हम जो हमारे वारंटी है उसको एक्सटेंड कर सकते हैं। हर मदरबोर्ड में ऐसा होता है।
एंड यहाँ पर भी जो दिया है कुछ वो है, जैसे आप देख सकते हो, ये पावर सप्लाई है, कार्डबोर्ड दिया हुआ है यहाँ पर, जैसे देख सकते हो। मैंने कोर्सर का 550 वोल्ट का पावर सप्लाई यूज़ किया है, ठीक है। अब पता है ये रहा RTX 2060, ये जो GPU है मैंने अपनी इसमें यूज़ किया है। देखो मैं इतना गेम खेलने वाला बंदा हूँ नहीं, मैं गेम खेलूंगा नहीं ज़्यादा, ठीक है। हल्का फुल्का शायद गेम खेल लूँ, पर मेरा मोस्ट ऑफ द काम एडिटिंग है। बट RTX लेने का एक रीज़न ये है कि फीचर रेडी है, इसलिए मैंने RTX ले लिया। मेरे बजट में बन रहा था, इसलिए मैंने RTX उठा लिया। वैसे आप GTX का भी 1080 ले सकते हो, वो भी बहुत बढ़िया है, लेकिन RTX थोड़ा फीचर रेडी लगा, इसलिए मैंने उठा लिया। अब मुझे थोड़ा सा रोहन की मदद लगी, ये रोहन कैमरा हैंडल कर रहा है, तो हाँ। भाई कसम से बोल रहा हूँ, बहुत गंदी फटी है, ऐसा लग रहा है बहुत ज़्यादा मैंने काम कर लिया है यार। इसकी कोटिंग मतलब क्या बोलूँ मैं, इन लोगों ने इसको इस तरह से रखा है ना कि ये दिख रहा है। ये भी देखो कितना इन लोगों ने प्रोटेक्शन किया है, बाजू से एयर प्रोटेक्शन जो दिया है, विच इज़ रियली गुड, ठीक है। ये भी इस चीज़ को मुझे काटने में या निकालने में थोड़ी सी दिक्कत देगी, हाँ। ओके, ये पूरी तरह से पैकिंग इन लोगों ने यहाँ पर चिपका के रखा है, सो ये तो निकल जाना चाहिए ना पहला। तू आजा भाई, ओ भाई साहब, तो ये रहा MSI का मदरबोर्ड का हार्ड ड्राइव, सॉरी CD, मतलब जिसमें ड्राइवर्स इंस्टॉल होगा शायद तक, मुझे पता नहीं इन्होंने इंस्टॉल करके दिया है कि नहीं, बट जैसा भी है। एंड ठीक है, इसके ऊपर फिर ये सिंपली ये लगाया हुआ है। ये कैसे निकलेगा भाई? ठीक है, ये जो है गाइस, ये जो है ये मैग्नेटिक डस्ट प्रोटेक्टर है हमारे CPU के लिए, तो इसको मैं यहाँ पर रख देता हूँ। अभी इसके अंदर भी मुझे लग रहा है शायद प्रोटेक्शन होगा, तो मैं इसको भी जरा खोल लूँ। इधर आ जाओ क्लोज। ओ भाई साहब, इसको तो खोलने के लिए अपने कुछ, अच्छा हाथ से खुल जाएगा। बाप रे भाई साहब, यहाँ पर गाइस प्रोटेक्शन देखो, प्रोटेक्शन किस तरह से दिया है, ये देखो जरा प्रोटेक्शन देखो भाई, यहाँ पर किस तरह से इन लोग ने, भाई साहब इन लोग को इसके पैसे कैसे मिले भाई? इतना पैसा कहाँ से जमा कर लिया इन लोग ने? ये सारी चीज़ें सॉरी, इन लोग ने बहुत खतरनाक इसको प्रोटेक्शन किया है। भाई साहब कुछ ज़्यादा ही यहाँ पर। और कैसे, तो ये रहा मेरा इंटीरियर मेरे कंप्यूटर का, ठीक है। और यहाँ पर हमने MSI का जो है इसको मैंने यूज़ किया है। ये जो है मैं आपको अभी डिटेल बताता हूँ। फिलहाल तो ये Zotac का जो है ग्राफिक कार्ड है, एंड लुक वाइज काफ़ी डिसेंट मैंने यहाँ पर मदरबोर्ड भी यूज़ किया है। तो चलो अभी इसको बूट करते हैं, लेट्स सी कि हाउ इट्स गुड। अच्छा, मैं एक चीज़ डिटेल दिखाना चाहता हूँ, थोड़ा यहाँ पर देखो, फोकस करो, अगर आप दिखा पाओगे तो। सबसे पहले यहाँ पर देखना गाइस, यहाँ पर जो है ना इन लोगों ने ना गम्ब लगाया है, ये आपको दिख रहा है यहाँ पर, ये ना गम्ब है, यहाँ पर भी एक गम है। मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, अगर आपको दिखेगा कि आई डोंट नो, ठीक है। ये आपको दिख रहा है इस मदरबोर्ड के ऊपर गम जैसा, ठीक है। ये गम उन लोगों ने लगाया है, देखो आप देखोगे हर जगह पे ये गम को इन लोगों ने यूज़ किया है, यहाँ पर भी देखो यूज़ किया है, ठीक है। तो ये इसलिए यूज़ किया है ताकि ट्रांसपोर्ट के वक्त कुछ अगर ये खुल वुल ना जाए, उसके वजह से इन लोगों ने इस गम को यूज़ किया ताकि ये प्रॉपर है। जैसे देखो यहाँ पर भी गम यूज़ किया गया, देखो यहाँ पर, इसको जरा फोकस करो, इधर नहीं, देखो यहाँ पर भी इन लोगों ने इस अटैचमेंट में भी गम यूज़ किया है। तो ये एक रीज़न है ताकि ये कंप्यूटर जो है इसको इशू ना क्रिएट हो। तो चलो अब इसको स्टार्ट करते हैं, लेट्स सी। तो वैसे ये देखो, आप देख सकते हो कि ये पूरा अनबॉक्सिंग होने के लिए कुछ इस तरह से दिखता है। देखो यहाँ पर मैंने ज़्यादा कैबिनेट पे खर्चा नहीं किया है, बिकॉज कैबिनेट मुझे नहीं लगता इतना पैसा मैं बाहर ऊपरी खूबसूरती को दिखाने में जाऊँ, बिकॉज अंदर जो है इसके काफ़ी पावरफुल स्पेक्स लगे हुए, ठीक है। तो देखो सबसे पहले तो मैं इसके अंदर की स्पेक्स की बात कर लूँ। सारी चीज़ें जो है मैंने परचेस की, आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, लेकिन आपको बेस्ट रिकमेंड अगेन करूँगा कि आप इसी चीज़ को बिट कार्ड से परचेस करें तो आपको काफ़ी ज़्यादा सस्ता मिल जाएगा, खुद कंपेयर करके देख लीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर स्पेक्स की बात करें तो यहाँ पर देखने को मिल जाता है राइजन का, सबसे पहले प्रोसेसर की बात करो, राइजन
5 सीरीज 3600। यहाँ पर आपको 6 कोर 12 थ्रेड का प्रोसेसर देखने को मिल जाता है और ये चीज़ जो है फ्यूचर रेडी है, बिकॉज करंट जो एप्लीकेशन है वो सिंगल कोर डिमांड करते हैं, लेकिन आने वाले टाइम पे कोर्स का रिक्वायरमेंट ज़्यादा हो जाएगा, जिसके लिए ये जो प्रोसेसर है बिल्कुल रेडी रहेगा, रेडी टू गो रहेगा। मैं पहले i5 9th जनरेशन के ऊपर सोच रहा था, जहाँ पर 6 कोर 6 थ्रेड्स देखने को मिल जाते थे, लेकिन सिर्फ बाद में राइजन पे मैं गया, ऑल 4-5 रुपये ज़्यादा लगे, लेकिन राइजन इज वन ऑफ द बेस्ट करेंटली इन द मार्केट, राइट। और यहाँ पर कैसे, अगर मैं जीपीयू की बात करूँ, मतलब ग्राफिक कार्ड की बात करूँ, तो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है RTX 2060, ठीक है। सुपर तक नहीं गया हूँ क्योंकि सुपर से RTX 2060, मतलब मेरा बोलने का मतलब है RTX 2060 वर्सेस RTX 2060 सुपर के बीच में हार्डली 5 से 10 FPS का डिफरेंस है, राइट। सो मैं एज अ पर्सन एडिटिंग पे ज़्यादा फोकस करूंगा, तो मैंने नहीं लिया, उसको अपग्रेड नहीं किया। अगर आप लोगों को बहुत ज़्यादा इंटेंस गेमिंग करना है, अगर आप लोगों के लिए 5 FPS बहुत ज़्यादा मैटर करता, तो फिर आप RTX सुपर में जा सकते हो, मतलब RTX 2060 सुपर में जा सकते हो, लेकिन मेरा बेस्ट रहेगा थोड़ा पैसा बचा लो, RTX 2060 में कर लो, हल्का सा भी ग्राफिक में चेंजेस कर लिया ना, सेम परफॉर्मेंस आ जाएगा, राइट। अब यहाँ पर हम लोग बात करते हैं जो इसके रैम है। यहाँ पर देखो 16 GB का रैम लगाया मैंने, 2 स्लॉट है 8+8, और यहाँ पर जो रैम की स्पीड है वो है 3200 मेगाहर्ट्ज का, ठीक है। अब यहाँ पर गाइस मैंने थोड़ा सा हायर क्लॉक स्पीड वाला बोल सकते हो मैंने रैम को यूज किया है, फ्यूचर रेडी है, आने वाले टाइम पे थोड़ा सा बेटर परफॉर्मेंस देगा। अब गाइस यहाँ पर मैंने SSD यूज किया है 240 GB का, जहाँ पर मैं अपने विंडोज 10 को स्टोर रखूंगा, साथ ही बाकी अदर फाइल्स के लिए मैंने 1 TB का मैंने हार्ड ड्राइव भी यूज किया, ठीक है, जहाँ पर मैं बाकी एप्लीकेशन को यूज करूंगा। WD का है, ठीक है, तो वो भी डिसेंट स्पीड के साथ आ जाता है, 7000 के आसपास समथिंग उसका स्पीड है। और बात करूँ गाइस यहाँ पर मैं पावर सप्लाई की, तो यहाँ पर मैंने कोर्सर का यूज किया है 550 वॉट्स का, और गाइस यहाँ पर 550 वॉट्स से यूज करने का मतलब ये है कि देखो बहुत ज़्यादा पावर भी नहीं लगेगा, मदरबोर्ड को जितना पावर चाहिए वो इनफ है, लेकिन यहाँ पर जो इस बेसिकली इन माय केस यहाँ पर जो GPU है उसको 2060 उसको भी थोड़ा सा पावर सप्लाई की जरूरत पड़ती है। 450 वॉट्स इनफ है, लेकिन मैंने 550 लगाया फॉर एक्स्ट्रा 100, थोड़ा सेटिस्फाई खुद को एक तसल्ली देने के लिए, क्योंकि वो बहुत 450 वाला बहुत बेस हो जाता है। तो यहाँ पर मैंने 550 इसलिए यूज किया है, बहुत ज़्यादा नहीं है, बहुत कम भी नहीं है, डिसेंट है, सही है, ठीक है। और गाइस यहाँ पर जो मैंने मदरबोर्ड को यूज किया है, माँ को जो यूज किया है वो है B450M Pro VDX Max, ठीक है, ये मदरबोर्ड मैंने यूज किया है, और ये मदरबोर्ड शायद तक ओवरक्लॉकिंग को सपोर्ट करता है, मुझे एग्जैक्ट आइडिया नहीं है, बिकॉज मैंने बेस वाला थोड़ा सा मतलब सस्ता वाला मदरबोर्ड यहाँ पर यूज किया, राइट। तो गाइस ये रहा कंप्लीट पैकेज, और यहाँ पर आपको ये RGB लाइटनिंग दिखती है एंड डिसेंट लुक है, मैं आपको लुक दिखा देता हूँ। सो या ओवरऑल इट्स अ गुड पैकेज, और 70,000 में आप, हाँ एक और चीज आप लोग सोचोगे गेम्स इसमें किस तरह से चलेंगे, तो ये समझ लो सारे मॉडर्न टाइटल्स सारे के सारे RTX को अगर आप यूज नहीं करोगे, तो बेसिकली RTX को अगर अनेबल नहीं करोगे, सारे मॉडर्न टाइटल्स इसी हमारे CPU में ऑलमोस्ट 110 to 130 FPS मैक्स सेटिंग में आराम से दे देंगे, ठीक है, मैक्स सेटिंग में, राइट। सो या और अगर RTX ऑन कर दोगे समझ लो हाफ हो जाएगा, लगभग 60 के आसपास आपको FPS देखने को मिल जाएगा। वो भी डिपेंड कि RTX के कितने सारे जो गेम है वो सपोर्ट करते हैं। दोस्तों वीडियो थोड़ा सा अच्छा लगा हो और आपको नया मेरा PC अच्छा लगा हो, अगर आपको कुछ भी इंक्वायरी करनी हो तो व्हाट्सएप ग्रुप तो है ही, वहाँ पर आप कमेंट कर सकते हो, पूछ सकते हो मुझसे। तो यार मिलता है अगले वीडियो में, टेक केयर, ध्यान रखिएगा, बाय बाय।